तो आज हमारे पास आई है ये Audi A4 कुछ एक्सीडेंटल रिपेयर्स के लिए। ये गाड़ी फ्रंट लेफ्ट से काफी बुरी तरह से डैमेज्ड है। इसका फेंडर और बोनेट तो हमें रिपेयर करना पड़ेगा। इसका जो हेडलाइट है इसका ग्लास हम चेंज करेंगे और ओवरऑल हम इस गाड़ी में थोड़े ट्वीक्स करने वाले हैं टू गिव इट अ मोर बेटर लुक। उसी के साथ साथ हम अलॉय व्हील्स भी रिफिनिश करने वाले हैं अलॉन्ग विद द कैलिपर्स। But you never do. Sugar, there's a reason why. तो हमने व्हील्स को गाड़ी से अभी रिमूव कर दिया है। हमारा फर्स्ट स्टेप था रीपेंट करने का इंस्पेक्शन, जिसमें हमने जो भी व्हील्स में कर्व्स है और जो डीप स्क्रैचेस है वो इंस्पेक्ट करके अभी हमारा स्टेप 2 जो सैंडिंग प्रोसेस है वो चालू किया है। हम लोग इसको अभी 80 ग्रेड सैंडिंग पेपर से जो डीप स्क्रैचेस और कर्व्स है उसे पहले क्लियर कर रहे हैं और उसे हम फिर फाइन करेंगे 120 ग्रेड सैंडिंग पेपर से। एंड एज वी गो अप हायर उससे जो सरफेस है वो स्मूदर होता जाएगा और व्हील्स हमारे फुली OEM शेप में आ जाएंगे।